हाय दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल इसके मैथ्स स्टडी में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम वीडियो बहुत दिन बाद में शूट कर रहे हैं, चूँकि मुझे कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण वीडियो नहीं शूट कर रहा था और जो भी त्रुटि हुई होगी उसको माफ़ कर दीजिएगा आप लोग। फिर से आप लोग को लगातार वीडियो आज से मिलना शुरू हो जाएगा। चलिए, कुछ मैं जीएस के क्वेश्चन को लेकर आया हूँ जो आप लोग को कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। उस क्वेश्चन को ध्यान में रखते हुए मैं कुछ क्वेश्चन को लेकर आया हूँ, जिस क्वेश्चन को पढ़ने में से आप लोग को बहुत सारा लाभ मिलेगा। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन। कोयला में सबसे अग्रणी राज्य कौन सा है? तो कोयला का जो किस्म मिलता है वो झारखंड में मिलता है, लेकिन सबसे जो अग्रणी राज्य है वो पहले झारखंड था, लेकिन अभी 2020 के आंकड़े के अनुसार जो इसका अग्रणी राज्य किया गया है उड़ीसा, यानी जिसका नाम बदल कर अभी ओडिशा रखा गया है। हाल फिलहाल जिसका नाम बदल कर ओडिशा रख दिया गया है, पहले उड़ीसा के नाम से था, जिसकी राजधानी कहाँ है? भुवनेश्वर है। ठीक है, जिसकी राजधानी भुवनेश्वर है। चलिए, तो कोयला के उत्पादन में जो सबसे अग्रणी राज्य है वो है आपका उड़ीसा। अगला जो क्वेश्चन है उसको हम शुरू करते हैं कि अभ्रक के उत्पादन में सबसे अग्रणी राज्य कौन सा है? अभ्रक के उत्पादन में जो देश का बात की जाए तो देश तो है अपना भारत, लेकिन यदि राज्य का बात की जाए तो राज्य है अपना आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश जो राज्य है जिसकी राजधानी हैदराबाद है, जो तेलंगाना की राजधानी है, इसकी राजधानी जो था एक साथ था, लेकिन अभी तेलंगाना जो है उसको राज्य का दर्जा नहीं दिया गया है, हटा दिया गया है। फिर से राज्य बना था, लेकिन अभी तो 28 राज्य है और 29 राज्य बीच में हो गया था, लेकिन उसको हटा दिया गया है। जहाँ पे जिसकी राजधानी आंध्र प्रदेश क्या है? हैदराबाद, और तेलंगाना की भी राजधानी हैदराबाद था। तो अभ्रक उत्पादन में सबसे अग्रणी राज्य है आंध्र प्रदेश। जो अगला क्वेश्चन है उसको हम देखते हैं कि अंडों की टुकड़ी किस राज्य को कहा जाता है? ध्यान दीजिएगा आप लोग कि अंडों की टुकड़ी जो कहा जाता है वो आंध्र प्रदेश को कहा जाता है, क्योंकि अंडा यहाँ पे बहुत अधिक मात्रा में जो है अंडा होता है और यहाँ से दूसरे राज्यों या दूसरे देशों में निर्यात किया जाता है। जो सबसे अगले क्वेश्चन जो है 4 नंबर की, सबसे बीमारू राज्य किसे माना जाता है? यानी बीमारू राज्य जो है बिहार को माना जाता है, क्योंकि यहाँ पे अधिकांश लोग क्या करते हैं? कृषि करते हैं। कि 80% लोग जो है कृषि पर आधारित है, कृषि पर। इसलिए यहाँ की अर्थव्यवस्था जो है बहुत पिछड़ा हुआ है। अर्थव्यवस्था की दृष्टि से बिहार को बीमारू राज्य घोषित कर दिया गया है। यहाँ बीमारू राज्य बिहार को कहा जाता है। अगला जो क्वेश्चन है कि चावल कटोरा किसे कहा जाता है? तो चावल कटोरा दोस्तों ध्यान में रखिएगा कि चावल कटोरा बिहार को कहा जाता है, क्योंकि यहाँ सोन परियोजना के चलते धान जो है, धान की बहुत अधिक उत्पादन हो रहा है, इसलिए चावल कटोरा कहा जाता है। सोन परियोजना, जो सोनपुर मेला जो था वहाँ पे सोन परियोजना अपने बिहार में ही है और सोन नदी पर बना हुआ सोन परियोजना है। सोन परियोजना के कारण यहाँ पे सिंचाई अधिक हो रहा है, और सिंचाई जब अधिक हो रहा है तो यहाँ मिट्टी की उर्वरा शक्ति बढ़ गई और उत्पादन बहुत अच्छा हो रहा है, इसलिए बिहार को कहा जाता है चावल कटोरा। अगला जो क्वेश्चन है वो है कि जल कैसा संसाधन? तो जो जल है जो दोस्तों याद रखिएगा, जल जो है नवीकरणीय संसाधन है। यानी जल कैसे संसाधन है? नवीकरणीय। जो अगला क्वेश्चन है 7 नंबर की, बल्ब में लगा फिलामेंट किस धातु का बना होता है? तो याद रखिएगा, बल्ब में लगा जो फिलामेंट बना रहता है जो इस तरह का स्प्रिंग के जैसा रहता है और 2 तारों को जो जोड़ने का काम करता है वो फिलामेंट बनाता है टंगस्टन का। किसका? टंगस्टन का। यानी 10 रुपये वाला बॉल जो है आप लोग को देखने को मिल जाएगा, उसमें इस तरह का जो स्प्रिंग का जो पूरा छोटा महीन स्प्रिंग का बना होगा वही होता है टंगस्टन। चलिए, जो अगला क्वेश्चन है कि भारत को कितने नाम से जाना जाता है? भारत को जो है दोस्तों याद रखिएगा आप लोग 4 नाम से जाना जाता है। हिंदुस्तान, भारत,